इस गेम के अंदर इस नदी से इन सारों झूलों में से पार करना होता है। जो भी इस नदी को सबसे जल्दी पार कर देगा उसे इनाम के तौर पर 10 लाख रुपए दिए जाएंगे। यह सुनकर बहुत सारे लोग हिस्सा ले लेते हैं, पर यह गेम बहुत खतरनाक होता है और आखिर में जो होता है उसे देखकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। लेकिन वो देखने से पहले अगर आप भी मेरी तरह महादेव के सच्चे भक्त हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो आखिर में ये लड़का सबसे जल्दी इस झूले में से पार करता है इस नदी को।